जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। ये देखें, मैं इस वक्त खारियाँ सिटी के अंदर हूँ, ठीक है। देख सकते हैं मेरे सामने डेयरी फार्म है, मेन रोड है। तो हमने ना एक लिफ्ट लगाई है 1 फ्लोर की, ये मेन रोड पे खड़ा हूँ, ठीक है। तो ये देखें, मैं इस वक्त टेरेस पे हूँ, ठीक है। ये हमारी बेंच चल रही है, ठीक है, 1 फ्लोर की, ये देख सकते हैं। ये लीवर वाली लगाई है, सिंगल फेस, बेहतरीन वर्क करती है, ठीक है। ये दे सकते हैं, ठीक है। इन बुज़ुर्गों की लगाई है, तो ये ऊपर आते जाते हैं। ये घर का हाल है, ठीक है। रेंट पे लिया है मैंने, तो नीचे खुद रहते हैं। ये देखिए बेहतरीन, ये तार लग रही है, देखें। ये छत पे ही लगती है, टापा हमने बनाया है, ठीक है। इसकी थोड़ी सारी आवाज़ होती है चलने की, ठीक है। तो इस पर फंक्शन ये है, जब लाइट बंद होती है तो लीवर को खींचो ना, तो लिफ्ट आराम से नीचे आ जाती है, ठीक है। लाइट बंद हो, बंदा फंसता नहीं, ठीक है। बेहतरीन ये चल रही है, 1 फ्लोर की, ठीक है। ये ठीक है, लीवर लगा हुआ है। ठीक है, हाथ पे लगी है, ये लगी है, इनकी लगाई है हमने लिफ्ट, ठीक है। ये ऊपर आते जाते हैं। ऑटोमेटिक वर्क करता है।